Okay, so basically this is all about how your heart excitated heart muscles that are being excited is being carried throughout the heart by this way from SA node, AV node, bundle of His and Purkinje fibers. So basically the nodal musculature, AV node and SA node, the nodal musculature has the ability to generate action potential without any external stimuli. This is one of the most important statement, without any external stimuli. It is auto-excitable. However, the number of action potential, this statement is very important. Listen very carefully. The number of action potential that could be generated in a minute vary at the different part of the nodal system. एक मिनट में जो भी एक्शन पोटेंशियल जेनरेट होता है वो डिफर करता है एट द डिफरेंट पार्ट ऑफ द हार्ट मसल्स. और मैक्सिमम एक्शन पोटेंशियल इज बीइंग जेनरेटेड बाय द राइट एट्रिया. यहाँ पर SA नोड में सबसे ज्यादा ये भी एक क्वेश्चन आता है, वेयर द मैक्सिमम एक्शन पोटेंशियल इज बीइंग जेनरेटेड. तो SAN कैन जेनरेट sinoatrial node, उसको हम SAN भी शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं. SAN कैन जेनरेट द मैक्सिमम नंबर ऑफ एक्शन पोटेंशियल दैट इज 70 to 75 पर मिनट. सो मैंने क्या क्या स्टेटमेंट्स बोले, मैंने बोला कि विदाउट एनी एक्सटर्नल स्टिमुलाई your neuromuscular नोडल टिश्यूज आर कैपेबल ऑफ ऑटो एक्साइटेबल. But in a minute, at the different parts of the heart, the action potential can be different. But the maximum action potential is being generated by the SAN. SAN generates maximum action potential of 70 to 75 per minute. 70 to 75 per minute. एक मिनट में एक्शन पोटेंशियल, जो मैक्सिमम एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है वो हमारा SAN करता है एंड इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इनिशिएटिंग एज वेल एज मेंटेनिंग द रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द हार्ट. ऑरिजिनेट भी करता है, इनिशिएट भी यहीं से होता है और ये मेंटेन भी करता है रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द हार्ट एंड देयरफॉर इट इज कॉल्ड द पेस मेकर. एंड बिकॉज ऑफ दैट ओनली आवर हार्ट बीट 70 to 75 टाइम्स इन अ मिनट. एवरेज हम बोलते हैं 72 पर मिनट, दैट इज द एवरेज. बट इफ यू सी it depends upon the action potential and that ranges between 70 to 75 per minute. And this SAN, that is your sinoatrial node, is also responsible for initiating and maintaining rhythmic contraction. जो word है that is your one heartbeat consists of one systole and one diastole. Systole is the contraction and diastole is the relaxation. एक contract होता है और दूसरा relax होता है और ये मिलके बनाता है one heartbeat. So in 1 minute there is 70 to 75 rhythmic contraction initiating and maintaining rhythmic contraction. And on an average 72 heartbeat per minute. It's the average, but it depends on the action potential. Jitne times action potential release hoga from the SA node, उतने बार वो सर्कुलेट करता है, उतने बार वो रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन करता है. कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन. सो इट्स द 72 पर मिनट. अब अगर कोई तुमसे पूछता है कि व्हाट इज हार्ट बीट, हार्ट बीट एक्चुअली होता क्या है,
So what you will say? Who will tell me? Shreyas, can you tell me what is heartbeat, bachcha? Ma'am, the contraction and relaxation of heart. Very good, very good. So basically, one heartbeat, what is one heartbeat? Is the rhythmic contraction and relaxation of heart. And one heartbeat consists of one systole, that is contraction, and one diastole, that is your relaxation. This is the word. So rhythmic contraction and relaxation, ek bar jo hota hai, that is one heartbeat. So now, another thing, ki 1 minute mein, hamara jo ye cardiac cycle hai, वो कितने मिनट्स का होता है. अगर मैं बोल रही हूँ कि वो 72 मिनट्स 72 टाइम्स पर मिनट कंट्रोल करता है, 72 टाइम्स एक मिनट में होता है, तो एक मिनट में देयर इज, अगर हम एक मिनट की बात करें तो कितने सेकंड्स होते हैं 1 मिनट में, 60. तो यू विल डिवाइड दिस 72 बाय 60 बाय 72, यू विल गेट 0.8. तो जो ये तुम्हारा कार्डियक साइकिल, एक कार्डियक साइकिल का टाइम होता है, दैट इज योर 0.8 सेकेंड. यस मुग्धा, यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट. सो बेसिकली ये आपका हार्ट बीट क्या होता है, नंबर ऑफ, रेट ऑफ हार्ट बीट क्या होता है, नंबर ऑफ हार्ट बीट्स पर मिनट, नंबर ऑफ हार्ट बीट्स पर मिनट, दैट इज योर रेट ऑफ हार्ट बीट. एंड दिस रेट ऑफ हार्ट बीट इज ऑल्सो नॉट कॉन्स्टेंट, इट्स डिफरेंट. कभी छोटे बच्चों को देखा है, इन्फेंट को देखा है, 2 ईयर्स से छोटे बच्चों को देखा है, उनकी दिल की धड़कन हमसे बहुत तेज चलती है. कभी ऑब्जर्व किया है कि बहुत फास्ट है? यस, क्योंकि उनका रेट ऑफ मेटाबॉलिक एक्टिविटी हमसे बहुत फास्ट होता है, और इस वजह से उनका हार्ट बीट भी हमसे तेज होता है. फीटस, फीटस का और भी तेज चलता है हार्ट बीट. जैसे हमारा 72 पर मिनट है इन द एडल्ट, बट जो मैंने बोला कि जो हमारे इन्फेंट्स हैं, 2 ईयर्स से लो बच्चे हैं ईयर में, उनका इनिशियली हाई होता है, बट आफ्टर 2 ईयर्स दे मैच विद द एडल्ट वन, दैट इज 72 पर मिनट. सो द रेट ऑफ दिस हार्ट बीट, दैट इज इन एन एडल्ट ह्यूमन बींग, इट 72 पर मिनट, बट इन केस ऑफ फीटस इट 140 टू 160 पर मिनट, एंड दैट इज नॉर्मल. 140 to 160 per minute, that is normal. When we talk about the newborn, then they have 120 to 140 per minute because of the high rate of metabolic activity. 120 to 140 per minute. अगर आप animals की बात करो तो पता है blue whale देखने में तो इतना बड़ा सा है, but blue whale का heartbeat जो है, that is less than 25 per minute. लेस देन 25. एलिसेंट, वो भी देखने में इतना बड़ा है, कितने सारा ब्लड चाहिए उसको पूरे को फंक्शन करने के लिए, बट उसका भी हार्ट बीट जो है, दैट इज ओनली 28 पर मिनट. सो इट नॉट डिपेंड अपॉन द साइज ऑफ द बॉडी, इट डिपेंड्स अपॉन द मेटाबॉलिक एक्टिविटी एंड द रेट ऑफ द मेटाबॉलिक एक्टिविटी. Sometimes this heartbeat, let me complete project and all, I will come to you all, let me, क्योंकि फिर क्या होता है ना, मैं बीच में ऐसे ब्रेक होती हूँ ना, तो कुछ ऐसे input, just a minute. So this is the normal heartbeat of a human being, कि 72 per minute होता है, but अगर 72 per minute से heartbeat कम है, less number of heartbeat than normal, and it leads to a condition known as bradycardia. And if it's more than 72 per minute से अगर ज्यादा होता है, normal से ज्यादा होता है, then it's known as tachycardia. Bradycardia and tachycardia. Doctors always, whenever we visit a physician, always we visited a doctor, he used to listen to the heartbeat, कि normal functioning है या नहीं है, कि एक मिनट में कितना heartbeat है ज्यादा, and it, in under certain condition it increases. अगर आप बहुत ज्यादा excited हो, exercise कर रहे हो, या फिर blood pressure बहुत ज्यादा high है, तो number of heartbeat increases, but it's for a certain period of time, और फिर वो normal हो जाता है. So हम ये भी पढ़ेंगे कि how these excitation of the heartbeat, number of the heartbeat जो increase or decrease होता है under certain condition, how it's being regulated. It's regulated by the nerves also, and it's regulated by the hormones also. ये भी चीजें हमें पढ़नी है, and we will. Okay? तो अभी से परेशान मत हो, ये दो तरीके से control होता है. Apart from this, as we are talking about कि हमारा 0.8 सेकेंड जो है वो हमारा कार्डियक साइकिल का टाइम है. इन मैन कार्डियक साइकिल टाइम ड्यूरेशन इज, यू विल डिवाइड द 60 बाय योर 72
2 and you will get the 0.8 seconds. तो एक कार्डियन साइकिल को कंप्लीट करने में 0.8 सेकेंड्स का टाइम लगता है. इंपॉर्टेंट, योर हार्ट बीट, द कंट्रोल ऑफ हार्ट बीट, द रेट ऑफ हार्ट बीट इज रेगुलेटेड बाय टू मैकेनिज्म. द रेट ऑफ हार्ट बीट इज कंट्रोल्ड बाय टू मैकेनिज्म. वन इज योर नर्वस सिस्टम रेगुलेशन एंड द अनदर इज योर हॉर्मोनल रेगुलेशन. अभी हम सोचेंगे अरे वाह हमारा हार्मोन भी रेगुलेट करता है, इतना बढ़िया काम करता है, हमें पता ही नहीं है. हमें पता है ना इमोशनल हार्मोन, जब वो रिलीज हो जाता है बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं या फिर ब्लड प्रेशर इंक्रीज डिक्रीज होता है, ये सारे हार्मोनल चेंजेस जो हैं, एमरजेंसी हार्मोन, स्ट्रेस हार्मोन, ये भी हमारे रेट ऑफ हार्ट बीट को कंट्रोल करता है. कभी देखना कोई भी ऐसी न्यूज सुन के अगर हम ज्यादा दुखी भी हो जाते हैं और परेशान हो जाते हैं, पता नहीं फोन आया था, बात नहीं हुई, क्या बात है, तो मतलब कहते ना कि दिल की धड़कन बढ़ गई, तो वो इमरजेंसी हॉर्मोन जो सिक्रेट होते हैं, स्ट्रेस में भी उसका इफेक्ट होता है और नॉर्मल जो रेस्टिंग स्टेज है उधर भी इफेक्ट होता है. वो दोनों ही चीजें हम पढ़ेंगे एज वेल एज नॉट द लिसन केयरफुली. हाँ, तो हम ये बात कर रहे थे कि ये कैसे कंट्रोल होता है. तो यहाँ पर एक चीज याद रखो, मैंने बोला कि रेट ऑफ हार्ट बीट इज कंट्रोल्ड बाय टू मैकेनिज्म, ओनली द रेट, नॉट द इनिशिएशन एंड नॉट द कंडक्शन. सबने इस बात को माइंड कर लिया कि इनिशिएट तो वो हमारा नोड ही कर रहा है, हमारा न्यूरोमस्कुलर टिश्यू ही कर रहा है, कंडक्शन भी वही कर रहा है, बट जो रेट है जो कि हमारा नॉर्मल 72 पर मिनट होता है, बट ये रेट जो है ये दो मैकेनिज्म से कंट्रोल होता है. वन इज योर नर्वस सिस्टम रेगुलेशन एंड द सेकेंड इन वन हॉर्मोनल रेगुलेशन. इनिशिएट नहीं हो रहा है, योर हार्ट इज मायोजेनिक इन नेचर, इट्स ओरिजिनेट्स, इट्स सेल्फ एक्साइटेबल, ऑटो एक्साइटेबल, खुद से ही एक्शन पोटेंशियल जनरेट भी करता है और उसको कंडक्ट भी करता है, बट रेट इज रेगुलेटेड. ये जो 72 पर मिनट है ये ऊपर या नीचे हो सकता है, दैट इज रेगुलेटेड बोथ बाय द नर्वस सिस्टम एज वेल एज योर हार्मोनल. आई विल एक्सप्लेन हाउ. कंडीशन योर हार्ट बीट इंक्रीजेस, नॉर्मल कंडीशन. बट बिफोर दैट मैंने बोला था जो नॉर्मल हमारा हार्ट बीट है ह्यूमन, दैट इज 72 पर मिनट. इफ द नंबर ऑफ हार्ट बीट लेस देन less number of heartbeat that normal is known as bradycardia. ये भी आपको पता होना चाहिए. ब्रेडी मैं नॉर्मल राइटिंग में लिख रही हूँ, कार्डिया, ब्रेडीकार्डिया, इट इज लेस देन नॉर्मल. नॉर्मल जो 72 पर मिनट है उससे लेस हो जाता है, तो दैट कंडीशन इज नोन एज ब्रेडीकार्डिया. लेस number of heartbeat then normal. ये bradycardia, ये less है. And another is tachycardia. शायद ये एच नहीं होता है स्पेलिंग में, तो लेस नंबर था यहां पर, मोर नंबर ऑफ हार्ट बीट देन नॉर्मल, दैट इज नोन एज योर ट्रैकीकार्डिया. टैकीकार्डिया not tracky, it's the tachycardia. यहाँ पे मैंने गलती से एक आर भी लगा दिया है, it's the tachycardia. ठीक है, दिख रहा है सबको अच्छे से? Now, this is an abnormal condition. कि why your heartbeat is, when this is because of this reason, in order to check whether your heartbeat is beating in a normal rhythm or not, the doctor used to hear the heartbeat with the help of the stethoscope. Check करते हैं. Okay, and these are the abnormal condition में वो ऊपर नीचे हो जाता है. As I told you, depending upon the origin of heartbeat, कि ये heartbeat कहाँ से origin हो रहा है, there are two types.
मैम व्हेन हार्टबीट डिक्रीजेस, मैम व्हेन हार्टबीट डिक्रीजेस, बच्चा व्हेनेवर देयर इज डिफेक्ट, जब भी डिफेक्ट होगा तो वो नॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन और रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन और जो रिलैक्सेशन है वो नहीं करेगा, और हार्ट बीट इंक्रीज और डिक्रीज हो सकते हैं उसके नंबर में. व्हेनेवर देयर इज इन प्रेग्नेंट लेडीज आल्सो द नंबर ऑफ हार्ट बीट जो नॉर्मल होता है उससे ज्यादा होता है, एंड द फीटस, द डॉक्टर ऑलवेज यूज टू हियर द हार्ट बीट ऑफ द फीटस ड्यूरिंग द नॉर्मल चेकअप. जब भी हम सोनोग्राफी करते हैं तो हम हार्ट बीट को ही लिसन करते हैं इन ऑर्डर टू आइडेंटिफाई इज द हार्ट इज वर्किंग परफेक्टली इन द फीटस और नॉट. तो जब भी डिफेक्ट होगा, डिफरेंट डिजीजेस होंगे, जैसे हमने पढ़ा ASD, BSD, वहां पर आपका नॉर्मल कंडीशन से डिफरेंट कंडीशन होगा हार्ट बीट का, वो इंक्रीज भी कर सकता है या फिर डिक्रीज भी कर सकता है. अनदर थिंग इज दैट ऑन द बेसिस ऑफ ओरिजिन ऑफ हार्ट बीट, कि ये हार्ट बीट कहाँ से ओरिजिन हुआ है, देयर आर टू टाइप्स ऑफ हार्ट, ये भी मैंने आपको बता दिया है. ऑन द बेसिस ऑफ ओरिजिन ऑफ हार्ट बीट देयर ऑफ टू टाइप्स, वन इज योर न्यूरोजेनिक दैट इज बीइंग कंट्रोल्ड बाय द नर्व्स गैंग्लियास प्रेजेंट नियर द हार्ट, नर्व सेल्स से कंट्रोल होता है, एंड वन अनदर इज योर मायोजेनिक. Your neurogenic is found in example is your invertebrates, some invertebrates, and your myogenic as you know in the vertebrates. हमारे अंदर जो है मोलस्कस में है, humans में है, they have myogenic vertebrates. न्यूरोजेनिक और मायोजेनिक. न्यूरोजेनिक द हार्ट बीट इज इनिशिएटेड बाय द नर्व इंपल्सेस, एंड सो द वेव ऑफ कॉन्ट्रैक्शन इज जनरेटेड आउटसाइड द हार्ट. यहाँ पर आउटसाइड द हार्ट वेव जनरेट हो रहा है इन द नर्व गैंग्लिया, एंड फ्रॉम देयर इट्स बीइंग कैरीड टू द हार्ट. बट हियर इन द मायोजेनिक द इनिशिएशन इज ऑल्सो बीइंग कंडक्टेड बाय अ स्पेशल न्यूरोमस्कुलर नोडल टिश्यूज. And that type of heart origin is known as myogenic. It originates inside the heart. Outside the heart. By nerve ganglions. And here inside the heart by special neuromuscular tissues. Clear? Clear to all of you?